today's higher education system, I would call it as a deformed higher education system. And 2002 Higher Education Commission that was established. When Higher Education Commission that was established, then we adopted the best higher education system from the world. And that higher education system was US higher education system, the system of MIT, Harvard, Stanford, Caltech. We brought it and we adopted that system as it is in Pakistan. Since then, I think 16-17 years are past, but we are listening from the different quarters of the country that higher education has been deteriorated. We are not getting the same results, we are not getting the same output. Now imagine when the system was reformed, why the system was reformed? That is a basic question. And the system was reformed because there was a realization that things has been changed from technology to knowledge economies. Earlier, like the previous century, that was based on technological revolution, but the 21st century is based on knowledge economies. And in knowledge economies, universities are playing key role. They are leading everything. Keeping those things in mind, then naturally the government decided, HEC was established, and with the HEC, the new system of higher education, that was the best higher education system like Harvard and Stanford and MIT and Caltech that was adopted. But the problem is this, that coming back to the point that since the establishment, 16-17 years are past, but we standing nowhere. Instead of moving further, we are going backward. This is the time for us to realize that where is the problem? Where is the problem? So, in my analysis, when I was analyzing the whole situation, what I have noticed, the first thing was this, that we never acknowledge that we have adopted this system from this country. Did you ever hear that we have adopted US education system? Maybe not. So when I go to HEC for a meeting, they will be talking about the European model, then some people there talking about Thailand model. Now, usually I ask a question that what is the problem with our education system we have adopted? So many people they don't know. So if we don't know what is our education system is, so naturally there is no point to discuss other education system, right? If I ask you a simple question, if one system producing leaders to the world at one place and the same system is not working at the other point, if I ask you a question, ki aap log bata de iski kya reason ho sakta hai? To sabse badi baat मैंने मतलब ये है जो अभी तक समझी है वो शायद वो ये है कि हमने सिस्टम को कभी समझने की कोशिश भी नहीं की. अब देखिए मैं अक्सर जाता हूँ nowadays. My main concern is the quality of higher education. Not at this university, anywhere across the country. We have adopted a system. If we don't understand the system, can we implement it? Yes or no? कोई जरूरत ही नहीं, वो कर ही नहीं सकता. That is not possible. Now, the first thing in this whole system that is creditor. The first thing in this whole system is creditor. So, usually I ask a question. My first question is, what is the definition of creditor? क्योंकि this is a basic unit in this reformed education system. Now, university वालों को पता है ना, HEC वालों को पता है. If you don't understand the unit, जहाँ से हमने शुरू करना है तो आगे फिर हम कुछ कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं ना? कितने लोग उन्होंने creditor को चेक किया होगा online? क्या है, कैसे है? बहुत कम. कमजोरी है ना हमारी? क्योंकि कभी किसी ने हमें ये बताया ही नहीं है.
कभी किसी ने हमें ये एहसास नहीं दिलाया है कि यार जो बिजनेस हम कर रहे हैं उस बिजनेस के जो रिक्वायरमेंट्स हैं, रिक्वायरमेंट्स में द फर्स्ट थिंग उसमें जो आता है, जो मेजरिंग यूनिट है वो क्या है? क्रेडिटर है. क्रेडिटर का कोई और नाम मेरे ख्याल में अगर किसी को पता है दूसरा नाम इसका क्या है? ये जो कंटेक्ट आवर है इसने इसका सत्यानाश कर दिया है. ये वही डिफिनेशन है जो HEC वाली भी देती है और यूनिवर्सिटीज वाली भी देती है और हर जगह पर कंटेक्ट आवर. क्रेडिटर इज बेसिकली कार्नेगी यूनिट. And the definition of Carnegie unit is one hour followed by 2 hours homework. One hour prepared. उसके लिए जो preparation करनी है किसी ने जिसमें पढ़ाना है या assignment grade करना है 2 hours उसके लिए. देखे याद रखे हमें जो तनख्वाह मिलती है दुनिया में जितनी भी लोगों को तनख्वाह मिलती है कितने घंटों की मिलती है? 40 hours a week. 40 hours. So when I'm getting my salary being an instructor, this is not for content or I'm paid by 40 hours per week. Now 40 hours per week means मैंने उसके लिए जो है 2 घंटे और उसके साथ फिर जो है ऑफिस आवर्स होते हैं मैंने स्टूडेंट को एडिशनल टाइम देना है. मैं इससे पहले कभी इस पर आप लोगों ने नहीं सोचा होगा. दिस इज आई थिंक फॉर द फर्स्ट टाइम वी आर डिस्कसिंग दिस. डिस्कस तो खैर मैंने किया था लेकिन इतने डिटेल के साथ कभी नहीं किया था. अब मेरे ख्याल में क्लियर हो गया सबको? यस और नो? यस. अगर इसी डिफिनीशन पर हम जाए तो वन कंटेक्ट और जो है जो क्रेडिट आवर है लैब में कितने घंटे होने चाहिए? 3 hours. तो सो इन लैब 3 hours जो कंटेक्ट है दैट विल बी इक्वल टू 1 credit hour. मेरे ख्याल में बहुत आसान हो गया ना. कम अज कम आप लोग जो है एक चीज तो मुझे सीख ली है. शागिर्द मेरे बन गए अब पता नहीं ये मानते हैं या नहीं मानते हैं. बिकॉज लेकिन बिकॉज द मेन रीजन इज दिस दैट इफ वी आर टॉकिंग अबाउट अ सिस्टम द फर्स्ट थिंग इज वी विल हैव टू अंडरस्टैंड द सिस्टम. और मेरा सबसे बड़ा गेला यही है कि पाकिस्तान में हम किसी भी चीज को अडॉप्ट करते हैं उसको समझने की कोशिश नहीं करते. इफ वी डोंट अंडरस्टैंड इट हाउ कैन वी इंप्लीमेंट इट? नहीं कर सकते हैं. सो अब नेचुरली इन नेक्स्ट सेमेस्टर इंशाल्लाह अज़ीज वी विल बी ट्राइंग आवर बेस्ट. मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि जिस तरह का सिस्टम है उसी तरह से हमने इसको इंप्लीमेंट करना. यार किधर से तो ये जो है जो निजाम हमने उठाया है और निजाम हमने इसलिए उठाया है कि हम चाहते थे कि हम भी उस लेवल तक आ जाए और हम भी नॉलेज में दुनिया में कंट्रीब्यूट करें. किधर से तो उस तरह से हम काम शुरू करें जो सिस्टम का रिक्वायरमेंट है. इसके साथ एक और चीज खासतौर पर जो पॉलिसी मेकर्स जो है कभी कभी बहुत एनर्जी जाया कर देते हैं. वो एनर्जीज जो हम जाया करते हैं मेरे ख्याल में जब आप लोगों को पता चलेगा तो दो देन यू पीपल कैन कम्युनिकेट टू देम टू. ओके दिस वाज माय क्वेश्चन फ्रॉम HEC के आप जो ये मॉडल्स की बात करते हैं इस सिस्टम में आपके क्या मसाइल है? HEC वालों को पता नहीं था कि हमारे अपने मॉडल में क्या मसाइल है. आपके अपने सिस्टम में मसाइल होंगे उन मसाइल के हल के लिए देन यू गो टू अ नेक्स्ट सिस्टम. अपने सिस्टम को तो हमने समझा नहीं है. जब समझा नहीं है उसको उस तरह से इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे. जब इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे उस तरह के रिजल्ट नहीं आ रहे. मैं फिक्र तो होनी चाहिए ना. नेक्स्ट सेमेस्टर में वो तब्लीगियों वाली बात आप लोग क्या करते हो? क्या कहते हैं वो तब्लीगी क्या करते हैं? इरादा करते हैं. नेक्स्ट सेमेस्टर में सबका इरादा तो है ना. जब आप सारी कौम का सोचते हैं जब आप सारी कौम की बेहतरी का सोचेंगे तो क्यों नीयत तो बढ़ेगी ना. कि नीयत जो है जब आपने सारी कौम को बनाना हो तो नीकियां भी उस लिहाज से जो है स्ट्रेटेजी हमारी यही है कि एकेडमिक्स को हमने इंतहाई सीरियस लेना है और हमने उन रिजल्ट्स को पहुंचना है. अगर कोई यूनिवर्सिटी US की इसी सिस्टम से कोई रिजल्ट्स प्रोड्यूस कर सकती है हमें वो रिजल्ट्स प्रोड्यूस करनी है और उधर तक पहुंचना. कहां तक पहुंचते हैं इंशाल्लाह अज़ीज़ नेक्स्ट सेमेस्टर में वो तो देखे एट द एंड ऑफ द सेमेस्टर हमें पता चलेगा. लेकिन ओवरऑल डिपेंड करता है कि हम कितना अपने एफर्ट्स उसमें कर देते हैं, कितने अपने एनर्जीज उसमें डाल लेते हैं, कितना टाइम देते हैं, सीरियस लेते हैं इन चीजों को. तो टुडेज एक्टिविटी बुनियादी तौर पर उसी सिलसिले में
कि एग्जाम हो जाता है, एग्जाम में कुछ लोग पेपर्स ऐसे बना देते हैं जो अप्रोप्रिएट नहीं होते। जितने भी पिछले सेमेस्टर के पेपर लोगों ने लिए हैं, आज हमने हर सब्जेक्ट के एक्सपर्ट को बुलाया है, हर पेपर को उन्होंने 1 से 5 तक उसकी क्वालिटी को मार्क करना है, टेक्स्ट बुक को फॉलो किया गया है, पेपर ठीक बना है, कंटेंट पूरी है, सारी चीजें जो है हर एक पेपर फिर उसका ग्रेडिंग ठीक हुआ है, सारे जितने भी पिछले सेमेस्टर के पेपर्स है उसका एक प्रोफार्मा हमने बनाया है और हर एक पेपर को हमने इवेल्युएट करना है। क्योंकि जब तक हम क्वालिटी में चीजों को मेजर नहीं करेंगे, जब तक हम उसको मेजर नहीं करेंगे तब तक क्वालिटी आ नहीं सकती है। जब मेजर करेंगे तो हर बंदे को भी पता चलेगा, हमें भी पता चलेगा। तो आज का जो हमारा सेटिंग है बुनियादी तौर पर इट वॉज अबाउट द क्वेश्चन पेपर, और क्वेश्चन पेपर में फिर वही बात हो गई कि हमने जो प्लान किया था कि सारे डिपार्टमेंट्स अपने क्वेश्चन पेपर बनाए, और क्वेश्चन पेपर में 40% जो है वो कंसेप्चुअल हो और 60% प्रॉब्लम सॉल्विंग हो, और जो मेन आप लोगों का टीम हो या जो भी चीजें, उसमें फिर ये बात हो गई थी कि हर डिपार्टमेंट अपने एक सैंपल पेपर बनाए और सारे फैकल्टी मेंबर उस सैंपल। अब अगर कोई बंदा एक कोर्स ऐसा पढ़ा रहा है या पढ़ा रही है कि उसका जो स्ट्रक्चर है उसके मुताबिक नहीं बन पा रहा है, तो फिर ठीक है वो बंदा जो है फिर उनको बता दे कि अपने HOD को इन राइटिंग कम्युनिकेट कर दे कि मेरा पेपर जो है इसका पैटर्न कैसा होगा, क्योंकि उसके मुताबिक ये नहीं हो सकते बिकॉज ऑफ द रिक्वायरमेंट ऑफ द कोर्स। चीज़ों को अगर हम सीरियस नहीं लेंगे एग्जाम को और फिर उसके ग्रेडिंग को, तो एंड हमें कोई फायदा नहीं होना है। सेमेस्टर बहुत सक्सेसफुल रहा, मेरे ख्याल में पहला सेमेस्टर था जिसमें मैं फील करता हूँ कि कुछ हुआ है, वी स्टक टुगेदर, और हमने सारे मुल्क को दिखाया है कि अगर कोई बंदा जो है डिटरमिंड हो तो वो जो है सिस्टम बना सकता है।